तो किन्ना खांदा तकरीबन एक घंटे का तेल है? किन्ना? 12 ते किन्ना डूंगा पानी तकरीबन इत्थे बोर किन्ना? पानी तो उच्चे ही है फिर तो। अच्छा 100 200 फुट के उस तरह बोर है ना। देवा रेस चकेगा पानी। अच्छा starting second attempt. Water level 100 feet, deep well 50 foot. Second attempt. दूसरी बारी स्टार्ट करनगे हुण। शरा पानी
या अल्लाह चले ਦਾ ਕਢਾ ਦੇਣਾ ਇਹਦਾ ਵਾਹ ਜੀ ਵਾਹ ਪਸਦਾ ਜੀ ਚੋਲਾ ਵਾਹ ਜੀ ਵਾਹ ਮੰਨ ਗਿਆ ਯਾਰ ਆ ਬਈ